What about the testes? If we observe the functions of testes, so there are two major functions of testes. First one is hormone formation. Hormone formation. And second, gametogenesis. Okay, so there are two functions of testes. What about the hormone formation? It can form the male hormone, the male hormone which is basically called testosterone. And what about the gametogenesis? It forms the male gamete, sperm cell. We will talk about that. Then we also know that one pair of testes situated outside of abdominal cavity. So one pair of testes basically it is egg shape in structure. Sometimes they have some question in our examination. So one pair of testes, it is looks like a egg shape, situated outside of our abdominal cavity. And inside, where? Inside of a bag called scrotum. So this is the information about this testis. We will talk more and more thing about testis. This is the primary knowledge for testis. Basically one pair of testis present in male, and the main thing is testis produces hormones and gametes, and it's situated just outside of the abdominal cavity, and the bag which consists the testis, which is basically called scrotum. So guys, is it clear? Then you can write here clear, then we will move further. Okay, guys, already writing here clear, sir. Okay, so the next thing is, what about the scrotum bag? Let us move to see a bag, scrotum. Actually the question is, why scrotum? Why male need scrotum bag? What is the reason? So the reason behind this, can you tell me the reason? You can write in our comment box so that I can see. And those who need the answer, look here. Actually the condition is, no male gamete form at body temperature. This is the concept. No male gamete form at body temperature. Why? No gamete form at body temperature. So for lowering the temperature, for adjustment of temperature, testes move inside of scrotum, which is situated
outside of abdominal cavity. Let us suppose this is abdomen. So, just lower, this is the abdominal section and this is the lower abdominal structure or a pelvic structure. So, this is called abdominal cavity where scrotal bag situated, and inside of the scrotum we can see a pair of testes situated here. So, the reason is that no male gamete form at the body temperature. So, lowering the temperature for the temperature adjustment, testes move inside of the scrotum. So, this is scrotum and here we can see testes. How much temperature we will regulate 2 to 2.5 degree centigrade less, 2 to 2.5 degree centigrade less to our body temperature. Body temperature. We know that the normal body temperature is about 37 degree centigrade. So, what temperature inside of the testes? In testes, if we less the 2 or 2.5 from 37, then we get 34 to 35 degree centigrade. So, the question is what temperature should be required to form male gamete? The question is what temperature should be required to form male gamete? Can you tell me? Guys, can you tell me what temperature should be required to form a male gamete? Yeah, Aastha, Akhilesh. Okay, so the answer is near about this 35 to 34 degree centigrade. This is the answer. Okay, so guys, is it clear? Then we will move. तो भाई बच्चों यहां तक सबको समझ में आ गया है तो हम लोग आगे चले. मैं कमेंट्स में लगातार देख भी रहा हूं, आपके आंसर्स आ चुके हैं मेरे पास. तो दिस इज द थिंग फॉर विच वी आर टॉकिंग अबाउट वाई स्क्वाटम. So, this is the reason. Let us move further. Okay. So, bones formation and gametogenesis are the two major functions of testes, and it's one pair in nature and situated inside of the cavity, and this bag maintains the temperature. The only role of this bag to maintain the temperature. There is no any other condition for testes so that it move inside of the scrotal bag. So, the only condition to maintain the temperature. Okay. Let us move. What about the scrotal bag? So, let us see the structure of scrotal bag and situation of testes. Structure of scrotal bag and situation of testes. Let us see what is the situation of testes inside of the scrotal bag. And okay guys, तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं. जिन लोगों ने अब तक लाइक नहीं किया, अगर उन्हें अच्छा लग रहा हो तो लाइक ज़रूर कर दें. आपके लाइक से हम लोगों को एनर्जी मिलती है, सारे टीचर्स को एनर्जी मिलती है. ठीक है, चलो नेक्स्ट. तो सबसे पहले स्क्रॉटल बैग को देखते हैं. देखो स्क्रॉटल बैग, वेन यू ऑब्जर्व द बैग, दिस बैग, what is the situation? Situated just below of
abdominal cavity. So it just below of abdominal cavity is situated, just below of abdominal cavity. Let us suppose here it is a abdomen, okay, and it is situated just below to the abdominal cavity. Guys, it is made up of skin. It is made up of skin, and after skin we can see some other structures also. When you observe, when you see the dissection of a scrotal bag inside of a school, sometimes to kai bar school wale dikhate hain structures aise cut karke dissection kara ke. So here you can see the another layer. Deltoids, and you can see the another layer also, which is basically called climastoid. So these are the layers, guys, who help in formation of this scrotal bag, okay. So this is the thing. Deltoids and climastoids are combined together and helps in temperature regulation. So the question is, which structure is helpful in maintenance of temperature? So that the answer will be deltoids and climastoids. What about the skin? Skin is the basic provide structure. It is the basic structure of this bag. Okay guys, so let us see in comment box. Okay, चलो तो भाई सबने लाइक वाइक कर दिया है, बहुत अच्छी बात है. जो लोग अभी तक कंजूसी कर रहे हैं वो भी लाइक कर दें, ठीक. आपके लिए हम लोग अभी भी मेहनत कर रहे हैं, है ना बच्चों. चलो तुम लोग भी मेहनत करो अपने लिए. तो यहाँ तक सीख लिया, ठीक. मैं बहुत आराम से एक एक चीज़ देखो समझा समझा के बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ताकि जो बच्चा पहली बार पढ़ रहा हो, जिसने फर्स्ट टाइम इस चीज़ को पढ़ा है, उसको समझ में आ जाए, ठीक है. कुछ इसमें रिपीटर्स भी हो सकते हैं अभी चूंकि जो देख रहे हैं, तो उनके लिए भी अच्छा है. चलो अब देखो, मामला यहीं खत्म नहीं होगा. हियर यू कैन सी सम फैट टिश्यूज ऑल्सो, हियर some fat tissues also present. When we observe this, we can see some fat tissues. Can you tell me the place where fat tissues are present, the structure which store the fat in our body? Hello guys, can you tell me the name of cell structure which stores the fat in their structures? So that here some fat tissues are also present, fat, and we know that fat is good insulator, so that it has a good property of insulation, so that it can maintain the temperature very easily, 2 to 3 degrees centigrade. बताओ भाई, बताओ जल्दी से, जल्दी बताओ फैट कहाँ स्टोर होता है. सभी बच्चे, द प्लेस वेयर फैट इज स्टोर्ड. द प्लेस वेयर फैट स्टोर्ड. चलो मैं बताता हूँ. अभी तक किसी का आंसर नहीं आया है, जल्दी से भेजो.
आंसर दो। द फैट इज सिचुएटेड इन साइड ऑफ एडिपोज टिश्यू। ओके, सो द थिंग इज दैट हियर सम अमाउंट ऑफ एडिपोज ऑल्सो प्रेजेंट विच कैन स्टोर्ड सम फैट सो दैट इट कैन प्रोवाइड इंसुलेशन। इट कैन प्रोवाइड इंसुलेशन। ओके, सो दिस इज द थिंग। तो यहां तक सबको समझ में आ गया? क्या क्या सिखा दिया? चलो देखो, पहले सबसे पहले वाई स्क्रॉटम, स्क्रॉटम क्यों चाहिए, तो आपको सबको अच्छे से क्लियर कर दिया। स्क्रॉटम क्यों चाहिए? टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए चाहिए, है ना, टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए चाहिए। फिर हम लोगों ने सीखा कि स्क्रॉटम बेसिकली स्किन से मिलके बना होता है और इट इज सिचुएटेड जस्ट बिलो टू द एब्डोमिनल कैविटी। इसका जो मेन पार्ट है दैट इज कॉल्ड स्किन। फिर इट कंसिस्ट डेल्टोज एंड क्लेमेस्टर्ड विच मेंटेन्स द टेम्परेचर एंड सम अमाउंट ऑफ फैट ऑल्सो प्रेजेंट विच इज बेसिकली हेल्प फॉर इंसुलेशन। चलो क्लियर हो गया? ओके गुड। द नेक्स्ट थिंग इज लेट अस मूव, अगली चीज बात करते हैं। अब देखो यहां पे ये कुछ ओपन स्पेस है। लेट अस सपोज इट इज अ बकेट, ये एक एक वेसल है। वेन यू सपोज दैट इट इज अ वेसल देन इट हैज सम स्पेस हियर, इट इज अ ओपन स्पेस होगा ना भाई। अगर ये कोई वेसल है तो यहां पे कुछ ओपन स्पेस है कि नहीं है, बोलो कमेंट में। यस सर, जल्दी से बताओ सभी लोग। हाँ ठीक है, बहुत बढ़िया। तो इस स्पेस को हम बोलते हैं इंग्विनल कैनाल, इंग्विनल कैनाल। दिस इज कॉल्ड इंग्विनल कैनाल, इंग्विनल कैनाल। मैं कमेंट देख रहा हूँ, लगातार कमेंट तुम लोगों के देख रहा हूँ, क्या लिख के भेज रहे हो तुम लोग। ठीक है, तो इस स्पेस को हम क्या बोलते हैं? इंग्विनल कैनाल बोलते हैं। यहां पे ये ओपन स्पेस है ना, ये इंग्विनल कैनाल। अब एक कॉन्सेप्ट है यहां पे, जरा ध्यान से सुनना, बड़ा इंपॉर्टेंट बात है। देखो कुछ चीजें किताबों में है, कुछ नहीं है, अपन लोगों को सारी चीजें समझनी पड़ेंगी, एग्जाम में क्या पूछता है सब। ठीक है, अभी चलो देखो, ये जो इंग्विनल कैनाल है इसमें दो कंडीशन मिलेगा तुम्हें। एक कंडीशन मिलेगा क्या? ओपन, कॉमन सी बात है भाई, पाथवे है तो कभी ओपन भी हो सकता है। और एक कंडीशन मिलता है क्लोज का, कौन सा? क्लोज का। कौन सा कंडीशन मिल गया? क्लोज का मिल गया। तो जरा ध्यान से सुनना, इंग्विनल कैनाल, एक क्वेश्चन आता है पेपर में, इंग्विनल कैनाल इज रिलेटेड विद और फाउंड इन, तो आंसर क्या होगा? इंग्विनल कैनाल कहाँ पाया जाता है, आंसर क्या बोलोगे? बोलो भाई, स्क्रॉटल बैग में, है ना। तो इंग्विनल कैनाल कहाँ पाया जाता है? स्क्रॉटल बैग में। ठीक है, तो ये हो गया इंग्विनल कैनाल, स्क्रॉटल बैग में। अब ये इंग्विनल कैनाल एक कंडीशन है कि ये ओपन, तो मेडिकल वाली बातें हो जाएंगी, इसलिए मैं उधर नहीं जाऊंगा, मैंने आपको केवल इंफॉर्मेशन दिया है, इसको याद रखना। तो ओपन इंग्विनल कैनाल इज द कंडीशन ऑफ डिजीज्ड। तो ये नॉर्मल हुआ कि अब नॉर्मल हुआ? जल्दी बोलो, नॉर्मल हुआ कि अब नॉर्मल हुआ? कमेंट में लिखो जल्दी से, नॉर्मल हुआ कि अब नॉर्मल हुआ, जल्दी से बताओ।
दिस इज द एबनॉर्मल कंडीशन. बहुत सारे बच्चों ने लिख के भेजा है एबनॉर्मल. बहुत सही, वेरी गुड. तो ये कंडीशन एबनॉर्मल है. तो अब पेपर में अगर पूछेगा तो कर लोगे? बोलो, अब अगर पेपर में पूछेगा तो कर लोगे? करना भी चाहिए भाई, कर ही लेंगे. बिल्कुल सही, कर लेंगे. तो अब अगर एग्जाम में पूछा जाए आपसे कि ओपन इंग्विनल कैनाल नॉर्मल कंडीशन है या एबनॉर्मल, तो आपका आंसर क्या होगा कि सर ये तो एबनॉर्मल है, ऐसा नहीं होना चाहिए, ये डिजीज्ड कंडीशन है. क्योंकि अगर ये ओपन रह जाएगा तो इसके अंदर चीज़ें आने लगेंगी जो कि बहुत मुश्किल है. भाई आप रूम में रह रहे हो, उसमें ऊपर से सब कुछ गिरने पड़ने लगे तो आप रहना मुश्किल है. अच्छा, अब बच्चे मेरे से पूछते हैं कि सर ये क्लोज होना चाहिए क्या? तो मैं उत्तर देता हूँ कि हाँ बेटा बिल्कुल, ये ऐसे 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 क्या होना चाहिए, क्लोज. तो ये इंग्विनल कैनाल शुड बी क्लोज. दिस इज द नॉर्मल सिचुएशन. ठीक है, क्लियर हो गया एकदम अच्छे से फंडा? चलो, तो परी, रवीश, नीतीश, आशीष, आस्था, परी, नीतीश, रवीश, आशीष, इन सारे बच्चों ने बता दिया. सुगंधा, ठीक है, रवीश, इन सब ने आंसर दे दिया है. सबका आंसर मेरे पास पहुंच गया है, बहुत अच्छी बात है. जो लोग देख रहे हैं, लाइक नहीं किए हैं अब तक, लाइक कर दीजिए. जो वीडियो के बाद देखेंगे, जब देखेंगे वो भी लाइक कर देंगे. ठीक है, आप सबके लाइक से हम लोगों को बहुत एनर्जी आती है ताकि हम लोग और बेहतर अच्छे तरीके से काम कर सकें. तो दिस इज द स्क्रॉटल बैग एंड हियर वी कैन सी दिस शुड बी क्लोज एंड दिस क्लोज कंडीशन इज नॉर्मल इन पर्संस. सो दिस इज द कॉन्सेप्ट. यहां तक बता दिया, पक्का हो गया सबको? अब आगे चले हम लोग. इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? जल्दी से बोलो. सारा बता दिया. देखो स्क्रॉटल बैग फिर से देख लो. पहले तुम लोगों को पढ़ाया कि स्क्रॉटल बैग की क्या जरूरत है. तो मेल गैमिट नहीं बन पाएगा शरीर के अंदर अगर टेस्टिस होगा तो. दैट शुड वाई टेस्टिस टू मेंटेन द टेम्परेचर द टेस्टिस शुड बी मूव इनसाइड ऑफ दिस बैग एंड दिस बैग इज बेसिकली कॉल्ड स्क्रॉटल बैग विच इज लोकेटेड जस्ट बिलो ऑफ एब्डोमिनल कैविटी एंड इट कैन मेंटेन द टेम्परेचर बिलो 2 to 2.5 डिग्री सेंटीग्रेड ऑफ आवर बॉडी टेम्परेचर. इट इज अबाउट 34 to 35 डिग्री सेंटीग्रेड. एंड नेक्स्ट दिस. ओके, सो लेट्स मूव. ओके, सो द नेक्स्ट थिंग इज लेट अस ड्रॉ अ बेसिक डायग्राम. लेट अस सपोज दिस इज द स्क्रॉटल बैग हियर एंड इट शुड बी क्लोज. ओके, आफ्टर when testis move inside of this scrotal bag. So as the testis came inside of this bag, then the structure should be closed. So this is closed inguinal canal. Okay, this is right and left testis. Okay, and this is scrotum. Okay, so the thing is clear. Now, what is the next? When you observe this structure, you can see here a compartment. This is a wall. This is a wall which can separate the scrotal into left and right part. This is the right part and this is the left part. So that this should be right, this should be left testis. And guys, this wall is called scrotal wall or septa scroti. So this is the wall. So this is the concept. When you observe, I am here in your comment box, I am looking on your comments.
सो यहाँ तक सबको समझ में आ गया है, हम लोग आगे चल रहे हैं। ठीक है, तो स्क्रॉटल वॉल है बेसिकली। तो स्क्रॉटल के अंदर जब आप देखोगे, बेसिकली हम लोगों ने क्या देखा, क्लोजिंग वीनल कैनाल हो गया, यहाँ पे टेस्टिस हो गया, ये स्क्रॉटल बैग हो गया। जब इसके अंदर देख रहे हैं हम लोग, तो यहाँ पे एक छोटा सा वॉल है जिसने इसको पार्टीशन कर दिया है लेफ्ट एंड राइट में। ठीक, और इस वॉल को हम सेप्टा स्कॉटाई भी कहते हैं, स्कॉटल वॉल भी कहते हैं। तो क्वेश्चन कई बार ऐसा पूछा जाता है कि स्कॉटल बैग को पार्टिसिपेट कौन कराता है, मतलब पार्टीशन कौन कराता है, तो बेसिकली स्कॉटल वॉल करता है। अब जरा ध्यान से सुनना, ये टेस्टिस जैसे ही इसके अंदर आया, अब अगर ये टेस्टिस इसी तरह से ऐसे पड़ा रहेगा, मेरी बात को ध्यान से सुनिए सभी लोग, तो ये टेस्टिस मूव करता रहेगा ना ऐसे ऐसे, क्योंकि ये तो बॉल लाइक स्ट्रक्चर इन साइड ऑफ दिस बैग, सो इट कैन ईजली मूव हियर एंड देयर, हियर एंड देयर। सो इसको कंट्रोल करना पड़ेगा, करना पड़ेगा। क्या करें उसके लिए? हियर वी कैन सी सम कनेक्टिव टिश्यूज, हियर हियर वी कैन सी सम कनेक्टिव टिश्यू, हियर हियर सम कनेक्टिव टिश्यू विच कैन कनेक्ट द टेस्टिस विद दिस बैग। ये कनेक्टिव टिश्यू टेस्टिस को बैग के साथ जोड़ देता है। देखो बहुत एक एक चीज आपको ध्यान से समझना है। इस कनेक्टिव टिश्यू को गुबरना कुलम कहते हैं, ऐसा पूछा जाता है पेपर में, गुबरना कुलम कहाँ है? तो आपका आंसर क्या होगा? टेस्टिस और जो स्क्रॉटम बैग है उसके बीच में। क्या करता है गुबरना कुलम? इट इज अ कनेक्टिव टिश्यू, कनेक्टिव टिश्यू, कनेक्टिव टिश्यू है, कनेक्शन देता है, कनेक्ट करता है ना? दिस इज द कनेक्टिव टिश्यू। इस वजह से टेस्टिस अपनी जगह फिक्स हो जाएगा, टेस्टिस अपनी जगह फिक्स हो जाएगा और कहीं भी बिल्कुल भी टेस्टिस मूव नहीं करेगा। सो दैट दिस इज द गुबरनाकुलम। ठीक है, अच्छा एक और चीज देखो, इसका एक और नाम है। कई बार बच्चे मेरे पास पूछते हैं, मैं उन्हें बताता हूँ, इसे मिजोर्जियम भी कहते हैं। पहले इसका नाम गुबर्नाकुलम के नाम से चलता था, ये तो कई काफ़ी क्वेश्चंस गुबर्नाकुलम के नाम से आए हैं एग्जाम में, बट मैंने देखा है कि आजकल मिजोर्जियम भी बहुत पूछा जा रहा है, तो आपको ये भी याद करना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें मैं आपके लिए स्पेशली बता रहा हूँ, मुझे उम्मीद है कि आप सारे बच्चे इसको बहुत अच्छे से सीख रहे होंगे और कॉपी पे ज़रूर नोट कर रहे होंगे, क्योंकि हम सबका ये मेहनत तभी सक्सेसफुल होगा बेटा जब आप सब बच्चे जो अभी देख रहे हैं, जो आज के बाद देखेंगे, वो अच्छे से उसको कॉपी पेन पे नोट करें। हमेशा इस बात का ध्यान रखो। देखो बहुत सिखाना मुझे भी नहीं अच्छा लगता, क्योंकि आजकल बहुत सिखाने की ज़रूरत नहीं होती है, सबके पास अपना अपना दिमाग है, लेकिन दो तीन बातें रिस्पॉन्सिबिलिटी हैं। सो दैट मैं आपसे कह रहा हूँ कि जब भी पढ़ो अपना इन्वायरमेंट हमेशा पढ़ाई का रखो, कॉपी पेन ले करके पढ़ो। जैसे कई बार वीडियोस देखने के लिए लोग ऑन कर लेते हैं कि हाँ चलो आज देख लेते हैं क्या हुआ है, तो ऐसे पढ़ने से कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि भगा भगा के वीडियो देखने से क्या पढ़ाया जा रहा है, कैसे पढ़ाया जा रहा है, उससे कोई फ़ायदा नहीं है। जब तक हम फुल्ली डिवोटेड होकर के क्लासरूम की तरह बैठ करके टाइमली रोज का रोज नहीं पढ़ेंगे ना, उसका इफेक्ट नहीं आएगा। जैसे मेडिसिन होती है ना, कितनी भी अच्छी दवाओं एक दिन खिला दो तो आराम नहीं होता, उसका एक डोज होता है, 2 दिन 3 दिन 5 दिन 10 दिन, उसी तरह से पढ़ाई होती है। ठीक, चूंकि भाई हम लोग डॉक्टर हैं तो डॉक्टरों की तरह ही समझाएंगे, तो इसलिए आपको इस तरीके से बता दिया, बाकी आप सबके पास जैसे समझ में आ गए आप लोग अच्छे से मेहनत करिए। ठीक है, तो हम लोग बात कर रहे हैं गुबर्नाकुलम मिजोर्चियम की। तो अभी मैंने आपको बताया बेटा कि गुबर्नाकुलम जो है वो एक कनेक्शन होता है टेस्टिस और स्क्रॉटल बैग के बीच में, मिजोर्चियम भी कहते हैं। ठीक, तो अब तक क्या क्या सीख लिया? कि ये एक बैग है, इस बैग का एक पार्टीशन हो गया, सेप्टा स्कॉटाई, स्क्रॉटल वॉल। देखो मैं इसलिए बना बना के बता रहा हूँ ताकि तुम लोग अच्छे से एक एक चीज़ की बारीकियाँ समझ जाओ, याद हो जाए। कहते हैं ना विजुलाइजेशन से ज़्यादा कुछ नहीं होता,
तो किसी चीज़ को एकदम दृश्य कर लें, देख लें, तो वो याद हो जाता है ना प्रैक्टिकली, इसीलिए प्रैक्टिकल कराते हैं स्कूलों में। कैसे मैं बता दूं कि किसी बॉडी को ऐसा सेक्शन कर दो, यहाँ ये है यहाँ ये है, तब तो याद ही हो जाएगा, लेकिन दिखना ज़रूरी है। सो दैट दिस इज़ द थिंग, दिस इज़ गुबर्नाकुलम, दिस इज़ मिजोरचियम। और क्या है देखो, अब जैसे कि ये राइट है ये लेफ्ट है, तो जो भी हम लोग पढ़ेंगे वो हम लोग दो पार्ट में पढ़ लेंगे, मतलब जो इधर पढ़ोगे वही उधर भी होगा, लेकिन बस राइट और लेफ्ट लगा दो। जैसे ये लेफ्ट गुबर्नाकुलम है, इधर राइट गुबर्नाकुलम है, इधर लेफ्ट मिजोरचियम है, इधर राइट मिजोरचियम है, तो सिंपल है, इतना तो सिंपल है। और क्या है, और क्या चीज है, देखो टेस्टिस को जब गुबर्नाकुलम पे लगा दिया गया और ऊपर से इंग्विनल कैनाल कर दिया गया क्लोज, अब ये मुझे बताओ कि टेस्टिस लिविंग है या डेड है। भाई एक कमरे में तुम्हें हमने बैठा दिया और उस कमरे में और कहीं दरवाजे हैं नहीं, बस ऊपर से छत थी आने जाने का रास्ता, उसको भी कर दिया बंद, और ये कंडीशन क्या है, नॉर्मल है, दिस इज दी नॉर्मल कंडीशन। सो अब कहीं से रास्ता है नहीं, तो मुझे पहले ये बताओ कि टेस्टिस जिंदा है कि डेड है कि लिविंग है, पहले ये बताओ जल्दी से कमेंट में बताओ, तो फटाक से। ठीक है जल्दी से बताइए, तुम लोगों का आंसर जल्दी जल्दी टाइप करो, बातचीत करने के लिए तुम लोग बड़ी जल्दी जल्दी टाइप करते हो, फटाक फटाक, कैसे हो, क्यों हो, कहाँ हो, कब आओगे, और क्वेश्चन आंसर में जल्दी से बताओ बच्चों आज क्या हो गया। हाँ देखो अभी आंसर आ रहा है तुम लोग, अच्छा नेटवर्क स्लो है मेरे पास लग रहा है। हाँ कोई नहीं, मुझे पता था कि ये आंसर तुम लोग गड़बड़ गड़बड़ करोगे, इसीलिए मैंने पूछा है, क्योंकि जब हम लोग पढ़ाते हैं क्लास में भी सामने सामने ना, तो कई बच्चे इसको गलत करते हैं, तो हम लोगों को पता है कि कहाँ कहाँ आप लोग गड़बड़ करेंगे। देखो टेस्टिस जिंदा है कि मरा हुआ है, मान लो हमें भी नहीं पता है, किसी को नहीं पता, अब जरा ये बताओ कि ये कुछ काम वाम करता है कि नहीं, अभी तो पढ़ाए हैं ना, देखो ये देखो इधर देखो, इसीलिए मैं सब कुछ एक एक चीज़ पढ़ा रहा हूँ, ऐसा नहीं कि कुछ छोड़ना है, सब एक एक चीज़ तुम्हें बता रहे हैं। ये देखो शुरू में ही बताया है, काम कर रहा है कि नहीं, काम कर रहा है ये। अब बताओ मरा हुआ आदमी कभी काम करता है क्या, मरा हुआ स्ट्रक्चर डेड स्ट्रक्चर कभी काम करेगा, हेलो तुम ही लोगों से बोल रहे हैं, क्या मरा हुआ डेड स्ट्रक्चर कुछ फंक्शन कर सकता है, नहीं कर सकता, कभी नहीं कर सकता, ऐसा होता तो फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है, लोग कोरोना से बिल्कुल नहीं डरते, डरते क्या, कहते यार जिंदे में भी काम हो जाएगा मरे में भी काम हो जाएगा, क्या प्रॉब्लम है ना। तो कॉन्सेप्ट ये है कि टेस्टिस अगर जिंदे में काम कर रहा है, मरे हुए तो करेगा नहीं, तो यानी कि ये टेस्टिस क्या है, लिविंग है, दिस इज द लिविंग स्ट्रक्चर, ये क्या है, लिविंग है। ठीक, टेस्टिस कैसा है, तो टेस्टिस जो है वो लिविंग स्ट्रक्चर है। ठीक, अब कॉमन सी बात है कि एक कमरे के अंदर ये लिविंग स्ट्रक्चर है तो इसकी देखभाल जरूरी है ना, तो इसके देखभाल की बात भी हम लोग करेंगे आगे की क्लास में करेंगे, आज की क्लास में चूंकि समय हम लोगों का हो चुका है, और आई होप कि ये सारी चीज़ें जो जो हम लोगों ने अभी तक पढ़ी हैं ये सारा आप अच्छे से रिवाइज कर लेंगे सीख करके, और फिर कल की लोग इसको रिवाइज कर लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा, और इसका स्क्रीनशॉट लेकर के अच्छे से समझ लीजिए। ठीक, ये सारी चीज़ें हमने आपको एक एक चीज़ बता दिया है, ओके। और दूसरी चीज़, टेस्टिस हमेशा याद रखना है लिविंग है, कभी भी एग्जाम में पूछ दे लिविंग है, कोई स्ट्रक्चर बॉडी में नॉन लिविंग का काम नहीं हो सकता। खैर ये सारी चीज़ें पढ़िए, मेहनत करिए, मन लगाइए, सुरक्षित रहिए, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है सुरक्षित रहना। ठीक है, तो आज के लिए सभी लोगों को बाय बाय, लाइक ज़रूर कर देना।